ओम। यह आप देख रहे हैं वैदिक योग धाम प्राकृतिक चिकित्सालय रोहतक पर लंग्स बस्ती या कहें फेफड़ों की बस्ती। अक्सर फेफड़ों में कफ बलगम कहो जमा हो जाता है, जिससे श्वास दमा जैसे रोग हो जाते हैं जो हमें जीने नहीं देते। क्योंकि श्वास पर ही जब हमारा जीवन है और श्वास ही अच्छे से नहीं आएगा तो क्या होगा? दुख, परेशानी। उसी के लिए या कहें उसी को दूर करने के लिए यह लंग्स बस्ती की जाती है। आप वैदिक योग धाम प्राकृतिक चिकित्सालय रोहतक पर आइए, लंग्स बस्ती लीजिए, साथ में खान पान का परहेज जानिए, आयुर्वेदिक चिकित्सा लीजिए और अपने लंग्स कहो फेफड़े कहो इनको सही कीजिए। अपने श्वास दमा कफ बलगम आदि रोगों को दूर कीजिए। यह प्राकृतिक चिकित्सा की एक विशेष क्रिया है। इसमें बहुत सी बस्तियां आती हैं। हृदय बस्ती है, नी बस्ती है, यानी घुटनों की बस्ती है। ये सभी बस्ती क्रियाएं रोगानुसार औषधीय युक्त तेल द्वारा की जाती हैं।